हाय फ्रेंड्स, मैं हूं एसके और टेक्नो सेंस में आप सबका स्वागत है। दोस्तों, अगर आप 10 इंच ऊपर के साथ एक बेस्ट क्वालिटी 3 वे स्पीकर बॉक्स ढूंढ रहे हैं तो साउंड किंग एस के 10E ये 3 वे स्पीकर बॉक्स आपके लिए एक बहुत बड़ी बेहतरीन ऑप्शन हो सकता है। क्योंकि दोस्तों, ये 3 वे स्पीकर बॉक्स का साउंड क्वालिटी बहुत ही बेहतरीन है। इस 3 वे स्पीकर बॉक्स के रिव्यू, अनबॉक्सिंग और साउंड टेस्ट वीडियो मैं ऑलरेडी मेरे चैनल पे बना चुका हूं। जो फ्रेंड्स आज मेरे चैनल पे नया आया है, प्लीज़ आप सब मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिएगा और मेरे चैनल पे जाके वो पुराना वीडियो एक बार ज़रूर आप देख लीजिएगा। और ये 3 वे स्पीकर बॉक्स के फुल डिटेल्स मैं इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन पे दे रहा हूँ, अब जाके ज़रूर एक बार चेक कीजिएगा। तो फ्रेंड्स, मिलते हैं बहुत जल्द ऐसे ही नए टेक्नोलॉजी रिलेटेड अपडेट वीडियो पे। तब तक आप सब सुरक्षित रहे, खुश रहे।